हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल और मेरा नाम है रशिका। आज इस वीडियो में अपन बात करेंगे एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही कॉमन टॉपिक के बारे में जिससे बच्चे बहुत जल्दी अफेक्टेड होते हैं। वो है कफ और कोल्ड। जैसे ही वेदर में आप देखोगे चेंजेस आते हैं, यानी कि गर्मी के बाद एकदम बारिश आने लगती है या बारिश के बाद सर्दी आती है, कोई भी वेदर चेंजेस होते हैं या विंटर के सीजन्स में बच्चे बहुत जल्दी अफेक्टेड हो जाते हैं कफ और कोल्ड से। मेरा बेटा भी बहुत छोटा है, अभी 14 मंथ्स का है। जैसे ही हम उसे कहीं बाहर ले जाते हैं या वेदर में चेंजेस होते हैं तो वो बहुत जल्दी अफेक्टेड हो जाता है कफ और कोल्ड से। तो मैं क्या करती हूँ, जैसे ही उसको कफ कोल्ड स्टार्ट होता है, यानी जो इनिशियल फेज होता है कफ कोल्ड का, तभी मैं उसको होम रेमेडीज देने लगती हूँ और उससे अपने बच्चे को ट्रीट करने लगती हूँ, जिससे 80-90% केसेस में मेरे बेटे को आराम मिल जाता है और हमें डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ता। लेकिन अगर कफ कोल्ड बहुत ज़्यादा हो गया है तो उस केस में फिर हमें डॉक्टर को प्रेफर करना पड़ता है, डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। तो मैं तो हमेशा अवॉइड करती हूँ कि कम से कम मेडिसिन अपने बेबी को दूँ। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि होम रेमेडीज से ही ये छोटी मोटी जो प्रॉब्लम है उसको हम सॉल्व कर लें। तो जितनी भी आपकी ये होम रेमेडीज होती हैं वो काम करती हैं, वर्क करती हैं केवल उस सर्दी खांसी के इनिशियल फेज में। यानी अगर बच्चे को सर्दी खांसी हो गई है तो आप तुरंत ही ये होम रेमेडीज अप्लाई करना और बच्चे को ट्रीट करना स्टार्ट कर दीजिए, तो आपको बिल्कुल भी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर सर्दी खांसी बढ़ जाती है तो फिर हमें डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। तो वीडियो स्टार्ट करने के पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे दूसरे पेरेंट्स को भी इससे हेल्प हो सके। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं कि कौन कौन सी होम रेमेडीज अप्लाई करके हम बच्चे को कफ कोल्ड से जल्दी ट्रीट कर सकते हैं। तो पहली होम रेमेडी है हमारी ऑयल मसाजिंग। ऑयल मसाज एक बहुत ही अच्छी और बहुत ही इफेक्ट होम रेमेडी है, होम ट्रीटमेंट है सर्दी और खांसी के लिए। ऑयल मसाज में आपको जो ऑयल यूज़ करना है वो बेसिकली मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करना है। सरसों का तेल लीजिए, सरसों के तेल में कुछ कली लहसुन की डालिए और थोड़े से अजवाइन और मेथी दाना डाल के उसको गर्म करिए। इतना गर्म करना है कि आपका लहसुन, अजवाइन और मेथी दाना जो है वो जलने नहीं चाहिए, केवल थोड़े से ब्राउन होने चाहिए। इस ऑयल का यूज करके हमें बच्चे की 2-3 बार दिन में मालिश करनी है। अब मालिश कैसे करें, तो मालिश हर बार हमें पूरे कपड़े उतार के बच्चे की नहीं करनी। जब भी आप बेबी की मालिश करें तो पैर के तलुए में अच्छे से ऑयल लगाइए, हाथ की फिंगर्स में यानी ये जो फिंगर टिप होती हैं उसमें ऑयल लगाइए, हाथ के हथेली में मालिश करिए, चेस्ट में, बैक साइड में मालिश करिए और ये जो सर का ये जो पोर्शन होता है फ्रंट का, जिसे हम तालू भी कहते हैं, यहाँ पे अच्छे से ऑयल लगाइए। इस तरह से मसाज करने से, इस तरह से ऑयल लगा के और फिर उसको कवर करके सुला दीजिए। इस तरह से करने से दिन में 2-3 बार जब आप करोगे तो बच्चे को बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा। तो ये एक बहुत इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है। सेकेंड रेमेडी है लहसुन। लहसुन एक बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है कफ कोल्ड को ट्रीट करने के लिए। इसमें बहुत सारी एंटीबायोटिक, एंटी फंगल और एंटी वायरस प्रॉपर्टीज होती हैं। इसकी हेल्प से हम बहुत जल्दी बच्चे को ट्रीट कर सकते हैं कफ और कोल्ड से। लहसुन एक्चुअली बच्चे बहुत छोटे होते हैं, वो लहसुन खा नहीं सकते या हम उन्हें खिला नहीं सकते। तो आपको क्या करना है कि अगर आपका बेबी 2-3 साल से भी छोटा है तो उस केस में आप लहसुन के कलियों को छील लीजिए और उसकी आप माला बनाइए। उस माले को आप जहाँ पे भी बच्चा सोता है उसकी पिलो के पास रख दीजिए। जो लहसुन होता है उसकी स्मेल इतनी तीखी होती है और उसमें इतने सारे गुण होते हैं कि उसकी वजह से बच्चा जो है लहसुन की स्मेल को इनहेल करता है और उससे उसका कफ और कोल्ड जो है वो ठीक हो जाता है। तो ये एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है कोल्ड के लिए। और अगर बच्चा आपका बड़ा है, 2-3 साल से बड़ा है और वो लहसुन खा सकता है, तो आप 2-3 कली लहसुन की छील लीजिए और उसको तवे में थोड़ा सा भून लीजिए। भूनने के बाद उसको रात में 2 कली लहसुन की खिलाइए, उसके बाद पानी नहीं पिलाना है।
तो इस तरह से जब हम ट्रीट करेंगे तो कोल्ड की बहुत ही अच्छी दवा है ये। थर्ड रेमेडी है जायफल। इस टाइप का आपको मिल जाएगा मार्केट में, किसी भी किराना शॉप में या ग्रोसरी शॉप में आपको इजीली जायफल अवेलेबल होगा, क्योंकि इसका हम यूज़ गरम मसालों में भी करते हैं। तो आप जायफल को थोड़ा सा पानी में या दूध में थोड़ा सा घिस के बच्चे को पिलाइए। अब कितना क्वांटिटी हमें जायफल की देनी है, केवल आपको 0.5 ml मतलब 1 टेबल स्पून से भी कम जायफल जो है वो बच्चे को देना है। ये भी बहुत गर्म होता है तासीर में और कोल्ड के लिए बहुत अच्छा होता है, तो जायफल आप दे सकते हो। नेक्स्ट रेमेडी है विक्स की बेबी रब, मार्केट में आती है, आप ये यूज कर सकते हो। रात में सोते समय बच्चे को बेबी रब जो है वो आप लगाइए चेस्ट में, बैक में। जैसे हमने सरसों का तेल लगाया, चेस्ट में लगाइए, बैक में लगाइए, हाथ की टिप में लगा दीजिए, फिंगर्स की टिप में लगाइए और पैर के तलुए में लगा के ढक के सुला दीजिए, उससे भी बहुत आराम मिलता है। और अगर आप बेबी रब का यूज़ नहीं करना चाहते तो इसके एक ऑल्टरनेट है, बेबी ब्रांडी आती है मार्केट में, आपको मेडिकल शॉप में भी मिल जाएगी। बेबी ब्रांडी भी हमें, जैसे हम बेबी रब का यूज़ करते हैं वैसे ही बेबी ब्रांडी को भी आपको केवल बच्चे को चेस्ट में, बैक में, हथेली में, पैर की, हाथ की हथेली में लगा के सुला देना है ढक। ये भी एक बहुत ही इफ़ेक्टिव वे है सर्दी और खांसी को ट्रीट करने का। इन सारी होम रेमेडीज़ के साथ आप बेबी को ब्रेस्ट फीड कराइए मैक्सिमम टाइम, अगर बच्चा छोटा है तो, जिससे बच्चा बहुत ही जल्दी जो है वो कफ और कोल्ड से ठीक हो जाएगा और आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा।